अगर आपको खांसी की शिकायत रहती है, अगर आपकी खांसी कुछ दिनों से हो या बहुत दिनों से हो, तो दोस्तों मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ जिससे आपको पुरानी से पुरानी खांसी ठीक होने लगेगी। अगर आपको खांसी हो या कफ वाली खांसी हो या सूखी खांसी हो, ये दोनों में बहुत अत्यधिक उपयोगी है और यह बहुत बढ़िया रिजल्ट देती है। अगर आप इस तरह की दवाइयाँ इस्तेमाल करते करते थक गए हैं, क्या आप तरह तरह के कफ सिरप पीते पीते थक गए हैं, तो आप एक बार इस नुस्खे को जरूर इस्तेमाल करना, आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको स्वागत है अपना चैनल हेल्थ केयर में। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आज आपको खांसी का नुस्खा बताने जा रहा हूं जो बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं और छोटे बच्चों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। जिसे बनाने के लिए 5 अवयवों की जरूरत पड़ेगी जो आपके घर में आसानी से मिल जाएंगी। इसमें सबसे पहली चीज है काली मिर्च। काली मिर्च में एक्सोलेंट प्रॉपर्टी होता है जो आपके सीने में चिपके हुए कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे आपको सांस की नलियां साफ होती है और इन्फेक्शन दूर होता है, जिससे आपको राहत मिलता है। दूसरी चीज है काला नमक जो आप सभी तरह के रेस्टोरेंट प्रॉपर्टी से मदद दिलाता है। यह सूखी खांसी को भी कम करता है और बलगम वाली खांसी में भी बहुत आराम देता है। यह मुख्य रूप से आपकी सांस की नलियों को आराम देता है और आपको बहुत दिनों से खांसी रहता है तो सांस की नलियां में जकड़न हो जाता है, जिसे ये दूर करता है और आपको खांसी को कम करता है। तीसरी चीज है अजवाइन। आपको चेस्ट कंजेशन को दूर करता है और खांसी को कम करता है। चौथी चीज है इलायची। इलायची के अंदर ऐसा गुण होता है कि आपके चेस्ट को शुद्ध करती है, चेस्ट के अंदर जो बलगम होती है उसे दूर करती है और खांसी से आराम देता है। चौथी और लास्ट चीज है अदरक। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होता है जो चेस्ट को शुद्ध करती है और सूजन को कम करती है और सांस नली के इन्फेक्शन को भी कम करता है, खांसी से राहत दिलाता है। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको 1/4 काली मिर्च और 1/4 काला नमक और 2 से 4/4 अजवाइन ले लेंगे और 5 से 6 इलायची लेंगे। इस इलायची के प्रयोग नहीं, छिलके का प्रयोग नहीं करना है। इस नुस्खों के बनाने के लिए गुड़ के साथ हल्का पानी डालकर कम लौ पर गर्म करेंगे तो ये नुस्खा बन जाएगी और इसे इस्तेमाल करने के लिए सुबह शाम गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करेंगे, जिससे आपको सूखी या कफ वाली खांसी खत्म हो जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।